क्या तुम एक स्टॉप वॉच को एग्जैक्टली 3 सेकंड पे रोक सकते हो? तो आज मैं फिर से कुछ ऐसी चीजें ट्राई करने वाला हूँ जो गूगल के हिसाब से करना इम्पॉसिबल है। तो सबसे पहला है, हम अपनी आंखें खोलकर स्नीज नहीं कर सकते, तो छींक लाने का मेरे पास देसी जुगाड़ है। अपनी नाक पे मारना है और थोड़े बहुत स्ट्रगल के बाद मुझे छींक आ ही गई। दूसरा है कि हम एक स्टॉप वॉच को एग्जैक्टली 3 सेकंड पे कभी नहीं रोक सकते, और जब मैंने इसे ट्राई करा तो भाई फर्स्ट टाइम में तो ये ऑलमोस्ट 3 सेकंड पे रुक ही गया था, और फिर बहुत सारी नाकाम कोशिशों के बाद फाइनली मैंने इसे 3 सेकंड पे रोक ही दिया।